Hi everyone, welcome back to Lead Coding. I am Fraz and I am a software developer at Curefit. So in this video, we are going to look at a 7 days revision plan so that we can prepare better for our technical interviews. Okay? So this plan is for both internships as well as full times, because there is no difference between a full-time interview and an internship interview if we look at the technical part of it. Mostly it is same. So let us look at the plan. But before moving to that, let us first look at what all rounds are there in an interview. So the very first round is of course the online assessment round. Okay, so basically in an online assessment round, you can either get the coding questions, okay, sare coding questions ho sakte hain, maybe 2 or 3, or with coding questions you can also get MCQs. Ab ye jo MCQs hote hain, these could be from your core subjects such as DBMS, object oriented programming and other fundamental subjects, or it could be your aptitude, okay. So online round ke liye we have these 3 things, your data structures and algorithms, that is the foremost thing. Okay, then your computer fundamentals and then your aptitude part. All right, now let us move on to the technical interviews, the face-to-face interviews. Okay, in the face-to-face interviews, obviously there are data structures and algorithm questions, of course. Apart from that, the interviewer can ask you questions from your core subjects, the computer fundamental subjects as well, and they can ask you questions from SQL, and they can also ask you questions from the project if you have mentioned any. ओके अगर आपने मेंशन नहीं किया है, अगर आपके पास कोई प्रोजेक्ट है नहीं, तो फिर तो कोई टेंशन लेने की बात ही नहीं है. बट इफ़ यू हैव प्रोजेक्ट, देन दे कैन आस्क यू क्वेश्चंस फ्रॉम दैट एज वेल. नाउ यहाँ पर भी वी हैव अ प्रोजेक्ट, वी हैव डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम, एंड वी हैव कंप्यूटर फंडामेंटल सब्जेक्ट्स. ठीक है, सो लेट अस फिगर इट आउट कि ये जो 7 डेज हमारे पास हैं, इसमें कैसे टाइम डिस्ट्रीब्यूट करें एंड हाउ टू रिवाइज ऑल दीज थिंग्स. ठीक है, अब इनमें से कुछ भी अगर मिस होता है, अगर छोटा सा भी पार्ट मिस होता है, then that creates an impact in interview. But हर चीज़ की अलग अलग priority है. So we'll be looking कि किसको कितना time देना चाहिए and how to cover all these things in 7 days. Okay. But before moving forward, let us talk about our sponsor, which is Unacademy. So like Netflix, आप लोगों ने Netflix तो देखा ही होगा, उसी तरीके से Unacademy is also bringing you some really cool shows. अब difference ये है कि that Netflix you watch for entertainment, but here you will be getting entertainment as well as knowledge. So for example, there are few shows which will talk about the hiring in the startups as well as tech giants which are currently going on, and it will talk about the eligibility criteria. Then there are going to be some shows which will talk about the projects which you can mention in your resume. Then there are going to be some special shows in which the HRs will tell that what qualities they seek before they hire a particular candidate. तो जैसा नेटफ्लिक्स में एक सब्सक्रिप्शन होता है, वैसा यहाँ भी एक सब्सक्रिप्शन है. द कॉस्ट ऑफ विच इज 999 फॉर 1 ईयर, एंड इफ यू यूज माई रेफरल कोड FRAZ, देन यू कैन गेट 10% डिस्काउंट एंड द कॉस्ट विल रिड्यूस टू 899. अब यहाँ पर एक शो है जो कि आज रिलीज होने वाला है, दैट इज ऑन 7th, एंड दिस शो इज बेस्ड ऑन हाउ टू अप्रोच कोड शेफ. सो इफ यू आर इंटरेस्टेड इन ऑल दीज शोज, यू कैन जस्ट गो टू द डिस्क्रिप्शन, फाइंड द लिंक, एंड यू कैन यूज माई रेफरल कोड FRAZ टू गेट द 10% डिस्काउंट. ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, एंड लेट अस सी अ स्ट्रेटजी विच वी कैन फॉलो टू कवर ऑल दीज थिंग्स. अब सबसे पहली स्ट्रेटजी तो ये है दैट मेजोरिटी ऑफ द पोर्शन इज फ्रॉम डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम. अब जैसे कि आपका एक MCQ क्वेश्चन रह जाता है इन द फर्स्ट कोडिंग चैलेंज, ठीक है, तो उससे इतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ता. बट अगर आपका DSLGO का ही क्वेश्चन रह जाता है, देन दैट इज एक्चुअली गिवन अ मेजर वेटेज, तो उससे फिर आपका जो इंटरव्यू होता है उस पर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ जाता है. Majority of the times, if you don't solve all the coding questions, you are not eligible to sit for further rounds. ठीक है, so majority of the portion is covered by DSA. अब DSA हमें कहाँ से करना है in these 7 days? So मैंने एक आपको बहुत अच्छी सी एक शीट बना के दी हुई थी फॉर DSA that contains 250 questions. अब ये 250 questions करना 7 दिन में, that is a challenge. But I know this is not practically possible. तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को उनके जो medium वाले questions हैं, एक्चुअली मैंने सॉर्ट किया हुआ है पूरी लिस्ट को ईजी, मीडियम एंड हार्ड में, एंड उनको प्रायोरिटी वाइज अरेंज किया हुआ है. सो वॉट यू कैन डू इज यू कैन गो टू ओनली द मीडियम पार्ट ऑफ ऑल द कैटेगरीज. ठीक है, सबके मीडियम मीडियम क्वेश्चंस पे जाओ एंड उनको ट्राई कर लो सॉल्व करने का. अगर आपसे हो पाते हैं देन बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हो पाते हैं देन लीव द रिमेनिंग क्वेश्चंस. लेकिन जो ऊपर ऊपर के क्वेश्चंस हैं मीडियम वालों में, एटलीस्ट वो क्वेश्चंस कर लो. हर टॉपिक से 5-6 क्वेश्चंस कर लेना. So these are the frequently asked questions. So make sure to do them before going to the interview. फिर इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने subjects की तरफ. अब subjects के लिए भी अलग अलग subjects के लिए मैंने list बना के दे दी थी आपको, अलग अलग sheet बना के दे दी थी जिसमें मैंने directly questions mention किए हुए थे that these are the important questions and these are frequently asked. So just do those questions. उनका आपको करना क्या है, read the question,
If you already know, then it is really good. If you don't know, just go and watch the video about it. Ek video dekh lo uske bare mein. Mostly available hongi videos sari in questions ke bare mein. So that's it. You just have to do that. Achha, ye jo bhi main resources bata raha hu, jo bhi maine DSA ki sheet batai ya fir maine jo bhi yahan par subjects ki sheet batai hai, in sab ki jo link hai, that is in the description. Theek hai? In sab ki maine video banayi hui thi, how to use those sheets. So you can just go and watch that and start your preparation. Ab, uske baad aapka jo apti wala part aata hai, aptitude. Aptitude काफ़ी ज़्यादा कंपनीज़ से पूछा जाता है. सो वॉट यू कैन डू इज़ यू कैन गो टू गीक्स फॉर गीक्स एंड गीक्स फॉर गीक्स पे आप एप्टी के क्वेश्चन स्टार्ट कर दो सॉल्व करना एंड एक टाइमर जरूर लगा लेना सॉल्व करते पे. लेट्स से आप आधे घंटे का टाइमर लगा के इनको सॉल्व करो एंड ट्राई टू सॉल्व एज मेनी क्वेश्चन एज यू कैन इन दैट हाफ एन आवर. ठीक है, विद फोकस. टाइम बहुत ज़्यादा जरूरी है फॉर सॉल्विंग दिस एप्टी क्वेश्चन. ठीक है, सभी लोग सॉल्व कर लेते हैं, ईजी होते हैं, बट टाइम इज द मेजर फैक्टर हियर. सो एप्टी के क्वेश्चन आपको वैसे करने हैं. अब बच जाता है हमारा प्रोजेक्ट. अब जो हमारा प्रोजेक्ट है, काफ़ी लोगों ने नहीं बनाया होता, उनके लिए बहुत आसानी हो जाती है, उनको कुछ करना ही नहीं होता. अब जिन्होंने बनाया है, उन लोगों को भी पूरा कोड नहीं देखना है. इसका पूरा कोड कोई भी नहीं पूछता आपसे, आपसे बस टेक्नोलॉजी पूछ जाएगी कि आपने किस टेक्नोलॉजी पे काम किया है, आपका प्रोजेक्ट क्या करता है, इसका अल्टरनेटिव क्या हो सकता है. थियोरेटिकल क्वेश्चन होते हैं उसके अराउंड पे. नोबडी इज गोइंग टू आस्क यू दैट कोड दिस पार्ट ऑफ योर प्रोजेक्ट. दे आर नॉट गोइंग टू आस्क दिस. ठीक है, सो जस्ट रिवाइज द प्रोजेक्ट कि प्रोजेक्ट करता क्या है. ठीक है, नॉट द कोड, जस्ट रिवाइज द कॉन्सेप्ट, क्या करता है, कैसे आपने बनाया है, किस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है, एंड ऊपर ऊपर से उसको देख लेना है. सो दीज आर द थिंग्स. अब ये जो आपका प्रोजेक्ट वाला पार्ट है, इट इज नॉट गोइंग टू टेक मच टाइम. यू कैन जस्ट गिव इट 3 to 4 hours एंड दैट विल बी डन. सो वॉट यू कैन डू इज यू कैन गिव मेजोरिटी ऑफ द टाइम, दैट इज 3 to 4 hours फॉर योर डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम. गिव 1 hour फॉर योर थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स. गिव 30 minutes और 45 minutes फॉर योर एप्टी पार्ट ईच डे. ओके, एंड मे बी यू कैन गिव 4 or 5 hours इन टोटल फॉर योर प्रोजेक्ट. सो दैट्स इट. इस तरीके से आप एक काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन कर पाएंगे इन द रिमेनिंग 7 days. और हाँ, इंटरव्यू से एक दिन पहले जो रात होती है उसमें अच्छे से अपनी नींद ले लेना, ताकि जो आपने किया है एटलीस्ट वो आउटपुट आप अच्छे से दे पाओ अगले दिन जाके. सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट. ठीक है, सो ऑल द बेस्ट फॉर योर इंटरव्यूज एंड आई होप आप लोग मुझे बताते रहना कमेंट्स में किस किस की प्लेसमेंट होती जा रही है. मेरे पास काफ़ी सारे DMs वगैरह भी आते रहते हैं एंड आई फील रियली हैप्पी व्हेन आई सी दैट अ पर्टिकुलर स्टूडेंट गॉट सेलेक्टेड एंड उसको मेरे जो कंटेंट है उससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प हुई है. सो मेक श्योर आप लोग भी बता दें जैसे ही आपकी प्लेसमेंट होती है. सो ऑल दी बेस्ट.